हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए एक जेन टूनो करके एक ईयरफोन है जो कि वायर्ड ईयरफोन है। मैं आपको दिखाता हूँ इसको आज खोल के कि इसके अंदर ऐसा क्या है जो ये बहुत एक्सपेंसिव है। इट्स लाइक अगर मैं इसको इंटरनेट पे चेक करूँ तो 40 से 50 हज़ार रुपये का ये ईयरफोन है। तो आज को खोल के देखते हैं इसमें ऐसा क्या है कि जो ये इतना एक्सपेंसिव है। ये इसका कवर मैंने खोल दिया। इसमें से एक ये निकला है डिज़ाइन बाय डूनो एंड ये सॉफ्ट केस। इसके अंदर कुछ सॉफ्ट क्लॉथ है ये जो क्लीन करने के लिए है। ये इसकी वायर है एंड इसमें वायर पे भी देखिए लिखा हुआ है और ये मेरे ख्याल से मैग्नेटिक है। तो आज अभी इसको देखेंगे इसमें क्या है। इसको किनारे करके रखते हैं और इसके ये दो देख सकते हैं आप। ओके, 1 एंड 2। मैं इसको दिखा रहा हूँ और अगर कोई इंटरेस्टेड बायर होगा तो डेफिनेटली हम इसे सेल करना पसंद करेंगे, क्योंकि आप देख सकते हैं इसके अंदर एक सर्टिफिकेट भी निकला है जो कि चाइनीज़ में लिखा हुआ है। इसका कोई ये सर्टिफिकेट यहाँ रखते हैं और इसमें ये कुछ इसके ईयर अटैचमेंट हैं। इस कुशन ईयर कुशन है इसके अंदर अलग अलग साइज़ के, इसको भी रखते हैं यहाँ पे। और ये कुछ इसकी कह सकते हैं कि इसके कुछ एक्सटेंशन है जो अलग अलग फ़ोन पे अलग अलग कंपैटिबिलिटी के लिए अलग अलग जैक हैं इसके। 1 2 3 जैक हैं इसके अंदर। कुछ मोटे हैं कुछ पतले हैं, ये देख सकते हैं। ये भी मैग्नेटिक है। ओके, और ये इसमें एक और पेपर निकला है इसमें। ओके, इसमें इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं कि इसको कैसे कनेक्ट करना है और ये इसका चाइनीज़ में लिखा हुआ है कुछ स्पेसिफिकेशन। और इसके अंदर देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर एक सॉफ्ट केस निकला, इसमें भी डूनो लिखा हुआ है। और इसको हम देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। एक ये इसका कुछ कुशन है, एक और चीज़ निकली इसमें। ये भी ईयर का कुशन है और भी इसमें ईयर के वाइट कलर के कुशन हैं। और ये कुछ इसके मैं खोलता नहीं हूँ क्योंकि हम लोग इसे सेल करते हैं, तो खोलने का मतलब है कि इसे यूज़ कर लिया। पर इसमें डेफिनेटली कुछ जैक्स हैं, आप देख सकते हैं यहाँ से। तो हम लोग कोई भी सील्ड प्रोडक्ट जो होता है, जैसे ये सील्ड है सगत, तो हम इसे खोलेंगे। इसमें मेरे ख्याल से क्लिप भी है। हाँ, एक क्लिप भी है इसके अंदर जो कि ईयरफोन को। और इसमें ये ड्यूल जैक भी है। आई नो किस पर्पस पे है ये ड्यूल जैक। इसमें ये सारी चीज़ें थी। तो इसको वापस रखते हैं और इसको कनेक्ट करके देखते हैं कैसे कनेक्ट होता है। तो ये केबल है इसका और एक को हम लोग कनेक्ट करके देखते हैं ये कनेक्ट कैसे होता है। ओके, ये कनेक्ट हो गया। इसको हम लोग हटाएंगे तो हट गया, ये कनेक्ट हो गया। तो टेक्निकली ये लॉकेबल है, ये लॉक हो जाता है ऐसे और निकलेगा नहीं है ऐसे जब तक आप इसको थोड़ा सा प्रेशर डाल के नहीं निकालेंगे। तो ये तो कंसेप्ट समझ आ गया कि भाई ये ऐसे ही बन लगता है। तो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, जिससे कि आप और भी चीज़ें देख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक्स।